एक घने जंगल में चिंटू नाम का एक नेकदिल लड़का रहता था। टोइंट दो एक दिन उसे जमीन पर पड़ा एक घायल हरा तोता मिला। डोइट टिंचंटू तोते को घर ले आया और प्यार से उसकी देखभाल की। डोड दहेक रात तोता बोला, मैं एक जादुई तोता हूं। थई ए तोते ने कहा, थोत मैं तुम्हारी 3 इच्छाएं पूरी कर सकता हूं। ठोत ए चिंटू बोला, थैट मेरे गांव में कोई भूखा न रहे। थैट है थप पल भर में पूरा गांव खुशहाल हो गया। ध था तोता मुस्कुराया और बोला, थे सबसे बड़ा जादू है अच्छा दिल।